नमस्कार, मैं हूं नेहा वर्मा और आप देख रहे हैं समाचार एक्सप्रेस। मध्य प्रदेश में निजी स्कूलों ने शिक्षा के नाम से ऐसी लूट मचाई है जो कल्पना से भी परे है, या फिर यूं कहें कि शिक्षा के नाम से निजी स्कूलों ने खुले आम लूट मार कर रखी है। एक तरफ फीस के नाम से मोटी रकम के लिए अभिभावकों की जेब पर खुलेआम डाका डाला जा रहा है, तो दूसरी तरफ निर्धारित दुकानों से अभिभावकों द्वारा यूनिफॉर्म, कॉपी, किताब खरीदवा कर कमीशन के रूप में धन अर्जित किया जा रहा है। इतना ही नहीं बल्कि बच्चों के खेलने के मैदान में फसल की बुआई करके भी धन जुटाने में लगे हुए हैं। आपको बता दें कि बदनावर के पास फोरलैन पर स्थित सेंट जोसेफ स्कूल है, जहां बड़ी सी इमारत और विशाल खेल का मैदान दिखाकर बच्चों को भर्ती करवाया जाता है। माता पिता भी बड़ा गर्व महसूस करते हैं कि हमारा बेटा बेटी शिक्षा के साथ साथ खेल कूद में भी रुचि बढ़ेगी, लेकिन उन्हें क्या पता कि हाथी के दांत दिखाने के अलग और खाने के कुछ और होते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सेंट जोसेफ स्कूल की, जिसके पास स्कूली बच्चों को खिलाने के लिए खेल मैदान तो है, लेकिन हर साल मैदान में फसल बोई जाती है और धन कमाया जाता है, जबकि यह नियम के विरुद्ध है। खेल मैदान का उपयोग निजी स्वार्थ के लिए नहीं किया जा सकता। स्कूल यानी शिक्षा का मंदिर, जहां पर बच्चे शिक्षा ग्रहण करते हैं, शिक्षा के साथ साथ वो हर प्रकार से मजबूत होते हैं, यानी कि शिक्षा के साथ साथ उनका खेलना भी जरूरी होता है, जिसके लिए सरकार ने भी निर्धारित प्लेग्राउंड के निर्धारित कर दिया गया है। देखिए, हम आप बता देते हैं आपको, ये बदनावर का सेंट जोसेफ स्कूल, जिसके लिए एक ग्राउंड निर्धारित किया गया था, जिस ग्राउंड को एक खेत बना दिया गया है। जब अगर पानी गिरता है तो इस ग्राउंड में बच्चे कैसे खेलेंगे, आप देखिए, इसमें सोयाबीन बोई गई है। सोयाबीन बोकर इससे भी कोई इनकम चाहिए, यानी बच्चों की फीस के साथ साथ प्ले ग्राउंड से सोयाबीन बोकर इससे भी इनकम इनको मिलना चाहिए। आपको बता दें कि इस ग्राउंड में अगर पानी गिरेगा तो बच्चे खेल नहीं सकेंगे। ये नहीं कहा जाए कि ये सोयाबीन, अभी कुछ लोगों का ऑब्जेक्शन, माता पिता का ऑब्जेक्शन हुआ है, इस वजह से ये सोयाबीन को यहाँ से इसमें ट्रैक्टर को घुमाया गया है और उसकी सोयाबीन को ख़त्म कर दिया गया है। कैमरामैन दिनेश के साथ अमर वर्मा, समाज एक्सप्रेस, धार।